हेलो माय एसी टेक्नीशियन भाइयों। शेर अगर पिंजरे में बंद हो ना पटनायक, तो भौंकने वाले गली गली मिलते हैं। एक बार खुला छोड़ के देखो ना, तुझे बिल्ला बना के इंसान में घुमाया तो नाम बदल देना। जिंदगी की असली लड़ाई अभी बाकी है, मेरे इरादों का इम्तहान अभी बाकी है। अभी तो नापी है मुट्ठी भर जमी हमने, आगे अभी सारा आसमान बाकी है। मरते होंगे मैडम तुझ पे 36, पर उन 36 में मेरे जैसी बात नहीं है। और मैं भी जाकर उन 36 में खड़ा हो जाऊं, इतनी तेरी औकात नहीं है।